आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर फाइटर एयरक्राफ्ट के साथ साथ ट्रांसपोर्ट प्लेन भी उतारे जा रहे हैं। ये देश का दूसरा एक्सप्रेसवे है जहां इंडियन एयरफोर्स अपने प्लेन उतारने जा रही है। हर देश की एयरफोर्स एक्सप्रेसवे पर अपने प्लेन उतारने की ड्रिल करती है। एयरफोर्स के अफसरों के मुताबिक एक्सप्रेसवे पर प्लेन उतारने की बड़ी वजह यह है कि जब दुश्मन हमला करता है तो उसका पहला निशाना एयरफोर्स स्टेशन होते हैं, जिससे फाइटर जेट उड़ान न भर पाए और हमारा एयर अटैक कमजोर हो जाए। इसके साथ ही हवाई पट्टी खराब होने के बाद ट्रांसपोर्ट प्लेन भी उड़ान नहीं भर पाएंगे, जिससे थल सेना को किसी भी तरह की मदद पहुंचाने में समस्या खड़ी हो सकती है। बताया जाता है कि जब इस तरह का कोई हमला होता है तो प्लेन को सुरक्षित कराने के उद्देश्य से एक्सप्रेसवे को रनवे बना दिया जाता है। उसके बाद उसी रोड रनवे से दुश्मन पर हवाई हमला करने के लिए फाइटर प्लेन को ईंधन और हथियार दिए जाते हैं। वहीं ट्रांसपोर्ट प्लेन रसद, हथियार और सैनिकों को लेकर रोड रनवे से ही उड़ान भरते हैं। वहीं देश में यह पहला मौका है जब C-130J एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल एक्सप्रेसवे पर एयरफोर्स के स्पेशल ड्रिल के लिए किया जा रहा है। इससे पहले वायुसेना ने मिराज 2000 और सुखोई फाइटर विमानों के साथ यमुना एक्सप्रेसवे पर अभ्यास किया था। भारत के अलावा कई देशों की वायुसेनाएं वहां के बड़े हाईवेज पर अभ्यास करती हैं। इसके लिए लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे के एक हिस्से को लैंडिंग स्ट्रिप के तौर पर तैयार किया गया है। यह इमरजेंसी में देश के राजमार्गों को एयर स्ट्रिप के रूप में इस्तेमाल करने की सरकार की योजना के तहत किया जा रहा है। टच डाउन वायुसेना का एक अभ्यास है। इसके तहत विमान एक्सप्रेसवे पर लैंड नहीं करते, वे नीचे आते हैं और एयर स्ट्रिप को छूकर वापस उड़ान भरते हैं।